सबसे पहले ये आदमी एक टेप के टुकड़े को मोबाइल के स्पीकर पर लगा देता है और इसमें एक पिन से छोटे छोटे छेद कर देता है और जैसे ही टेप को बाहर निकालता है तो स्पीकर का सारा कचरा निकल जाता है। इसके बाद ये लड़की एक डब्बे में लेट जाती है और ऊपर से कुछ नींबू गिराकर एक फोटो खिंचवा लेती है। अब ये फोटो कुछ ऐसा लग रहा है जैसे ये लड़की फलों में सो रही हो, लेकिन लास्ट वाला तो आपको पागल कर सकता है। लेकिन वो देखने से पहले अगर एक तरफ पानी हो और दूसरी तरफ शराब तो आप किसको पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। नशेड़ी बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में ये आदमी इस टूटी हुई चाबी की जगह केमिकल में बना लेता है और इस पुरानी चाबी का लावा बनाकर इसके अंदर डाल देता है। अब आप लोग देख सकते हो इसकी